الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى الف لام ميم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امننا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين وفي الحديث الذي رواه السلمي رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان العبد اذا سبقت له من الله منزله لم يبلغها بعمله ابتلاه الله في جسده او في ماله او في ولده ثم صبره على ذلك حتى يبلغه المنزله التي سبقت له من الله رواه الامام ابو داود بسند صحيح قال الحافظ ابن القيم رحمه الله ان الله اذا ابتلى عبدا فانه ابتلاه بها احكم الحاكمين وارحم الراحمين وانه سبحانه لم يرسل اليه البلاء ليهلكه به او ليعذبه به وانما افقده به ليمتحن صبره ورضاه عنه وايمانه وليسمع تضرعه وابتهاله وليراه طريحا ببابه لائذا بجنابه مكسور القلب الذي بين يديه رافعا قصص الشكوى اليه انتهى كلامه رحمه الله تمام تعريف هر قسم کی بڑائی اور کبریائی हर ज़ाहिरी और बातनी नेमत उस अल्लाह तबारक व तआला के लिए है जो अल्लाह तबारक व तआला हम सब का खालिक हम सब का मालिक हम सब का राज़िक और हकीकी माबूद है। बड़ी अज़ीम उसकी शान है, वो अपनी ज़ात में अपने अफ़आल में अपने अस्माओ सिफ़ात में अकेला है, उसके जैसा कोई नहीं है। बंदों को आजमाता है, परखता है और उनके ईमान का इम्तिहान लेता है। सुभानअल्लाहि मअज़मा शानु, सुभानअल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानअल्लाहि अज़ीम। सलातु सलाम इसके बाद अनगिनत बेशुमार ला महदूद अल्लाह के आखिरी नबी खातमुल अंबिया इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी पर कि जिनको रब ताला ने रहमतुल आलमीन बनाकर दीन इस्लाम देकर जो कि आखिरी दीन है मबूस किया और आपने अपनी उम्मत तक
अल्लाह का मुकम्मल दीन पहुंचा दिया, जन्नत का रास्ता दिखा दिया, चलने की तरगीब दिलाई, जहन्नम के रागों राहों से आगाह कर दिया और उससे इज्तनाब करने का हुक्म दिया। एक ऐसा दीन दे गए जो बड़ा वादे और रोशन है, जिसकी रात भी दिन के जैसे रोशन है। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। حمد و صلاة کے بعد دنیا میں سب سے بڑی اگر کوئی نعمت ہے تو وہ نعمت ایمان ہے۔ انسان اللہ کو مانے، اللہ پر ایمان لائے، یہ قدیم ترین اللہ کی جانب سے نعمت ہے، کیونکہ اسی ایمان سے اس کو کامیابی حاصل ہوتی ہے، اسی ایمان کی بدولت اس کو جنت حاصل ہوتی ہے، اور اسی ایمان کی وجہ سے وہ دنیا میں اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے، اور یہی ایمان کل قیامت کے دن باعث نجات کا باعث اور سبب بنتا ہے۔ لہٰذا ہم جو اللہ پر ایمان لانے والے لوگ ہیں اور اللہ اور اس کے رسولوں کو ماننے والے لوگ ہیں، ہم اللہ کا شکر کریں اس عظیم ترین نعمت پر۔ معلوم ہونا چاہیے ایمان کی توفیق کے بعد، ایمان کی اس نعمت کے بعد ایمان کو پرکھا جاتا ہے، ایمان والوں کا طرح طرح سے حساب لیا جاتا ہے۔ ہم میں سے کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ میری زندگی میں آزمائشی اور امتحان نہیں آئیں گے۔ ہر مومن دنیا کا، ہم سے پہلے جو ایمان والے تھے وہ بھی آزمائے گئے، پرکھے گئے، جانچ کیا گیا اور ان کا امتحان لیا گیا۔ موجودہ دور میں ہوئے زمین پر جتنے ایمان والے ہیں ان سب کی ایمان کی وجہ سے یا ایمان سے ان کی آزمائشیں ہوتی ہیں۔ قیامت تک آنے والے تمام ایمان والوں کی زندگی میں بھی یہ معاملہ ہونے والا ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے جو نصوص شریعت سے ثابت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفترون، الف لام میم، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان کو چھوڑ دیا جائے گا وہ ایمان لے آئے، بس ان کی آزمائشیں نہیں ہوں گی؟ ولقد فتن الذین من قبلہم، ان سے پہلے لوگوں کو ہم نے آزمایا، فلیعلمن اللہ الذین صدقوا، اللہ تعالیٰ یہ جاننا چاہتا ہے کہ کون سچے ہیں، وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور اللہ تعالیٰ جھوٹوں کو جاننا چاہتا ہے۔ سورہ عنکبوت کی آیت اس حقیقت کو بتاتی ہے کہ ہر مومن کی زندگی میں آزمائش ہوتی ہے۔ اللہ نے پہلے بھی لوگوں کو آزمایا، آج بھی لوگوں کو اللہ آزماتا ہے، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ آزمائے گا۔ کیوں آزمائشیں ہوتی ہیں؟ اس آیت سے جو بات معلوم ہوئی وہ یہ، فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، سچے مومن کون ہیں اور ایمان میں جھوٹے کون ہیں ان کو پرکھنے کے لیے، تو آزمائش ہوتی ہے۔ اور آزمائشوں کے بارے میں اگر ہم آیات اور احادیث کو دیکھیں تو طرح طرح سے آزمائش ہوتی ہے۔ اچھوں کو بھی آزمایا جاتا ہے، بروں کو بھی آزمایا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث، آپ نے فرمایا، جو صحیح الجامع کی روایت ہے، فاطمہ بنت الیمان رضی اللہ تعالی عنہ کی، فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے سخت اور کڑی آزمائش پیغمبروں کی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد آنے والوں کی، پھر اس کے بعد آنے والوں کی۔ یہ صحیح الجامع کی روایت، اس سے ہمیں یہ معلوم ہوا جو اللہ کے برگزیندے چنندہ بندے پیغمبر، جو اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچانے کے لیے آئے تھے، اللہ نے ان کو بھی آزمایا، آزمائش سے وہ بھی گزرے، اس کے بعد کے لوگوں کو بھی آزمایا گیا۔ تو اس کا مطلب اچھے برے سب کو آزمایا جاتا ہے۔ پیغمبروں کی آزمائش کی وجوہات اور ہوتی ہیں، بعد کے لوگوں کو جو آزمایا جاتا ہے اس کی وجوہات اور ہوتی ہیں۔ اہل علم نے یہ بات ذکر کی ہے، پیغمبروں کی زندگی میں جو آزمائش ہوئی، حالانکہ وہ نیک تھے، اللہ کے احکام بندوں تک پہنچانے والے تھے، تو ان کی زندگی میں پھر آزمائشیں کیوں آئیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے،
एक बुनियादी वजह कयामत के दिन उनके दर्जात बुलंद हो, दूसरी वजह ईमान वालों के लिए ये कुदवा बने, ये आइडियल बने ईमान वालों के लिए कि देखो इनको हमने आजमाया तो तुम्हें भी हम आजमाएंगे, लिहाजा वो तैयार रहे हर आजमाइश के लिए जो अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से उनकी जिंदगी में आने वाली है। उसके बाद आजमाइशों की किस्मों को अगर आप देखें, बहुत सारी किस्म की आजमाइशें होती हैं, बड़ी बड़ी छोटी छोटी आजमाइशें, उनमें औलाद की आजमाइश, उनमें माल की आजमाइश, बीमारी देकर अल्लाह ताला बंदे को आजमाता है, वक्त की आजमाइश, तरह तरह से हमारी जिंदगियों में आजमाइशें आती हैं। क्या वजह है आजमाइशों की या उसके बुनियादी असबाब, अहले इल्म ने नुसूस की रोशनी में बहुत सारे असबाब बयान किए जिनमें से चंद ये हैं। अल्लाह तबारक व तआला बंदे की बंदगी को देखना चाहता है, आजमाइश का सबब यह बनता है कि बंदा कितना अपनी बंदगी में कामयाब होगा। अल्लाह ने सारे इंसानों को इबादत के लिए बंदगी के लिए पैदा किया है, अब जिंदगी में आजमाइशें आती हैं और ये देखा जाता है कि ये बुनियादी मकसद में कितना कामयाब होता है, यानी अल्लाह की बंदगी में जिंदगी गुजारता है और उस हदफ को उस टारगेट को पूरा करता है जिसके लिए उसको पैदा किया गया या नहीं, ये एक वजह होती है, ये एक सबब बनता है। इसी तरीके से तकफीरुद्दुनूब, जो उसने दुनिया में गुनाह किए हैं, ये आजमाइशें अगर इसमें वो पूरा उतरता है तो ऐसी सूरत में उसके गुनाहों का कफारा बन जाती है। जैसा कि हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, मोमिन की जिंदगी में आजमाइश आती रहती है, तरह तरह से आजमाइश, एक खत्म हुई तो दूसरी शुरू हुई, कभी माल की आजमाइश, कभी औलाद की आजमाइश, कभी सेहत की आजमाइश, कभी चीजों को देकर आजमाया जाता है, नेमत देकर आजमाया जाता है, कभी नेमत छीन कर आजमाया जाता है, तरह तरह से मोमिन की जिंदगी में आजमाइशें आती हैं, वो हर आजमाइश में सब्र करता है, अल्लाह की रजा तलब करता है, इबादत करते रहता है, यहां तक कि वो जमीन में चलता है तो उस पर कोई गुनाह नहीं होता है। हत्ता यमशी अलल अर्द वलैसा अलैहि खतिया, यह हदीस के अल्फाज है। मोमिन की जिंदगी में इतनी आजमाइशें आ जाती हैं कि वो जमीन पर चलने लगता है तो उस पर कोई गुनाह नहीं होता है। क्या मतलब? आजमाइशों की वजह से उसके गुनाहों का वो कफारा बन गया, उसके सारे गुनाह माफ हो गए, तो ये भी एक सबब है। इसी तरीके से रफ़ दरजात फिल आखिरा, आजमाइशों का एक सबब यह भी है कि क़यामत के दिन जब दर्जात दिए जाएंगे उसमें इंसान को बुलंदी हासिल हो। आजमाइशों पर सब्र करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में उसको बुलंद दर्जात से नवाजता है। चंद एक नुसूस आपकी खिदमत में पेश करूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है आजमाइशों के मुताबिक, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, यकीनन तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद आजमाइश है। आए पता चला दो चीजें जो हमारी जिंदगी की जरूरत है, हमारी जिंदगी में नेमत है, वो आजमाइश है। माल इन्नमा अमवालुकुम, पैसा आजमाइश, पैसा देकर अल्लाह ताला बंदे को आजमाता है। वह औलादुकुम, औलाद जो कि नेमत है, इंसान चाहता है, इंसान दुआएं करता है, तो औलाद भी आजमाइश है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस फरमाते हैं, इन फी माल रजुल फितना व फी ज़ौजतिही व वलदिही फितना, कोई शक नहीं है कि बंदे के माल में, इंसान के माल में आजमाइश होती है और उसकी बीवी में आजमाइश होती है और उसकी औलाद में आजमाइश होती है। कहीं बताया गया वलनबलुवन्नकुम कि हम तुम्हें जरूर आएंगे, आजमाएंगे, खैर से भी शर से भी, खैर देकर भी शर से भी आजमाएंगे, दर्रा व सर्रा, ये अल्फाज मिलते हैं अहादीस में, आयतों में, कि नेमत देकर भी आजमाया जाता है और मुसीबतें और तकलीफें जिंदगी में आती हैं वो भी आजमाइश बनती हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तिर्मिज़ी शरीफ की सही हदीस, इन लिकुल्लि उम्मतिन फितना व इन फितनत उम्मती अल मालु, यकीनन हर उम्मत के लिए एक आजमाइश है और मेरी उम्मत की आजमाइश माल है। इसी तरीके से बुखारी मुस्लिम की एक हदीस जिसमें नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया और
ये जो हदीस अभी मैं आपके सामने बयान करने जा रहा हूं, अमर बिन आस रजी अल्लाह की रिवायत है, अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह तआला जब बहरीन से मदीना बहुत सारा माल लेकर आए, बहुत सारी चीजें नेमत की लेकर आए और लोगों को पता चला, तो दौड़े वो उस माल की तकसीम को पाने के लिए या उस दौलत को हासिल करने के लिए। नबी अलैहिस्सलाम का इंतजार करने लगे। नबी अलैहिस्सलाम सलाम फेरते हैं, उसके बाद अर्ज करते हैं, मुझे पता चला कि आप लोग जो जमा हुए हैं वो उस गनीमत को पाने के लिए जो बहरीन से आया है। तो लोगों ने कहा जी हाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उस मौके पर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हदीस बयान फरमाई, फरमाया फवल्लाही मल फक्र अख्शा अलैकुम वलाकिन्नी अख्शा तुबसत अलैकुम तो अन तुबसत अद्दुनिया अलैकुम कमा बुसितत अला मन काना कबलकुम फतुहलिककुम कमा अहलकतहुम मुत्तफकुन अलैह। मैं कसम अल्लाह की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वल्लाही कसम अल्लाह की, मैं किसी फक्र व फाका से नहीं डरता हूं कि मेरी उम्मत फक्र व फाका का शिकार हो गई। मुझे जो डर है मेरी उम्मत पर वो इस बात का डर है कि दुनिया की आसाइशें ज़ेब व ज़ीनत खोल कर रख दी जाएंगी तुम्हारे सामने, जैसे तुमसे पहले लोगों के सामने दुनिया की नेमतें रखी गई और उन लोगों ने उसमें पढ़कर आखिरत को भुलाकर अपने आप को हलाक कर दिया, बर्बाद कर दिया। वैसे ही मुझे डर इस बात का है कि तुम भी हलाक और बर्बाद ना हो जाओ। क्या मालूम हुआ इस हदीस से? इस हदीस से ये मालूम हुआ कि दुनिया में जो ज़ेब व ज़ीनत की नेमतें चीज़ें हैं ये बतौर आजमाइश है, कहीं ऐसा ना हो कि इस आजमाइश में पढ़कर इंसान नाकाम हो जाए, आखिरत को भुला दे और अल्लाह की इबादत से अपनी ज़िंदगी को खाली कर दे। ये नुसूस जो भी आपने सुने इससे ये बात मालूम होती है कि माल और औलाद बहुत बड़ा फितना है। माल देकर आजमाया जाता है, कहाँ पर आपने खर्च किया, कहाँ से कमाया, कहाँ आपने खर्च किया अल्लाह की रजा में या अल्लाह की नाराज़गी में, इताअत में या नाफरमानी में। वो मशहूर हदीस जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सनद से साबित है, क़यामत के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इग्तनिब खमसन क़ब्ल खमसिन, पांच चीज़ों को पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो। उनमें से माल के मुतालिक भी है कि माल के मुतालिक पांच चीज़ों को पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो, जिसमें यह बताया गया कि अपनी सेहत को बीमारी से पहले, अपनी तवंगरी को फक्र फाका से पहले और अपनी ज़िंदगी को मौत से पहले गनीमत समझो। इसी तरीके से एक अहम मसला ये है यहाँ पर कि ये जो हमारी ज़िंदगी में आजमाइश होती है, क्या मतलब इस आजमाइश का? माल की आजमाइश, औलाद की आजमाइश, बीमारी देकर अल्लाह तबारक व तआला आजमाता है, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला बंदे को और माल देता है। अब आजमाइश ये होती है कि इस माल का इस्तेमाल वो कैसे करेगा, सही जगह या गलत जगह। शरीयत इस्लामिया ने तफसीर के साथ बता दिया कि कौन से अबवाब हैं, कौन से रास्ते हैं जहाँ पर आप अपना माल खर्च कर सकते हैं, जो खैर के रास्ते हैं, और शर के रास्ते कौन से जिससे आप अपना माल खर्च करने से बचा लें, वहाँ पर खर्च ना करें। इसी तरीके से औलाद एक बहुत बड़ी नेमत है, उनकी तरबियत कैसे की जाए, उनको अदब कैसे सिखाया जाए, इस आजमाइश में बंदा कैसे पूरा उतरे, ये भी अहादीस में या नुसूस में शरीयत इस्लामिया में तफसील के साथ बयान किया गया। आजमाइश का मतलब यही होगा कि हम माल को हलाल रास्ते से कमाएं, फिर जो हमारे हाथ में माल है उसका इस्तेमाल हम सही करें। औलाद हमारे पास अगर है तो ऐसी सूरत में उन औलाद की सही तरबियत करें, उनको अदब सिखाएं, उनको अखलाक सिखाएं, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के रास्ते में उनको लगा दें, तो ऐसी सूरत में हमने इस आजमाइश में अपने आप को पूरा कर दिया। और जहाँ तक मामला ये है कि अगर हमारी ज़िंदगी में आजमाइश है, हमें से हर एक की ज़िंदगी में है तरह तरह से आजमाइश है, तो इन आजमाइशों में मैं और आप बहसियत मोमिन क्या करें? सवाल ये है कि मैं और आप हमारी ज़िंदगी में जो आजमाइशें आती रहती हैं इसमें हम क्या करें? तो इसका जवाब अहादीस में मौजूद है। सुलमी रजी अल्लाह की जो हदीस मैंने पढ़ी, अल-लुजराज अस-सुलमी रजी अल्लाह की जो हदीस है, उस हदीस से ये बात मालूम होती है कि इंसान को आजमाया जाता है ताकि ये देखे कि वो सब्र करता है या नहीं। तो अगर हमारी ज़िंदगी में आजमाइश आए तो हम सब्र करें। इस सब्र का फ़ायदा इस हदीस में सुनिए जो अबू दाऊद की सही सनद की हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, बड़ी प्यारी हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं यकीनन
बंदे का एक मुकाम और मर्तबा अल्लाह ताला के नजदीक होता है उसके जिंदगी में आने से पहले, दुनिया में पैदा होने से पहले। उस मुकाम और मर्तबे को लम यबलुगहा बिअमली, वो अपने अमल के जरिए, नेकियों के जरिए उस मुकाम को नहीं पाता जो अल्लाह ने उसके लिए कयामत के दिन मुकाम रखा है। तो क्या करता है अल्लाह ताला उसको? इब्तलाहुल्लाहु फी जसदी, अल्लाह उसको आजमाता है उसके जिस्म में, एक औ फी मालिही, या उसके माल में आजमाता है, औ फी वलदी, या उसकी औलाद में आजमाइशें होती है। थुम्मा सब्बरहु अला दालिक, फिर अल्लाह ताला उसको सब्र की तौफीक देता है, तो सब्र करता है वो इस आजमाइश में। हत्ता युबल्लिगहु अल-मंज़िलत अल्लती सबकत लहु मिन अल्लाह, इतना सब्र करता है इन आजमाइश में यहां तक के उस मुकाम और मर्तबे को जो अल्लाह ने रखा है उसके लिए, अल्लाह ताला उस मुकाम तक और मर्तबे तक उसको पहुंचा देता है। सुभान अल्लाह। समझा आपने हदीस को? क्या मतलब इस हदीस का? दुनिया में पैदा होने से पहले बाज़ बंदों को अल्लाह ताला आखिरत में उनके लिए एक मुकाम और मर्तबा रखता है जन्नत में। अब दुनिया में वो पैदा हो जाता है, अब अमल करता है, लेकिन वो मुकाम अपने अमल की बदौलत नहीं पाता है, तो अल्लाह ताला क्या करता है? आजमाता है। कैसी आजमाइश? जसद। क्या मतलब? जिस्म की आजमाइश, बीमारियों में मुब्तला कर देता है, चाहे वो कोरोना हो या कोई और किस्म की बीमारी हो, कोरोना भी बीमारी, कोई वायरस हो या इसके अलावा किसी और किस्म की बीमारी, बीमारी आ गई, या माल, माल की कमी, या माल देकर आजमाता अल्लाह ताला, या औलाद। क्यों? क्योंकि अमल से इसने वो मुकाम नहीं पाया जो उसके लिए मुकर्रर है, अब आजमाइश में उसको मुब्तला कर दिया जाता है, अब सबर करो। अब वो सबर करता है बीमारी में, औलाद की आजमाइश में, माल की आजमाइश में सबर करता है, इतना सबर करता है कि अल्लाह ताला इस सबर की बदौलत वो मुकाम और मर्तबा जो उसने अपने अमल से नहीं पाया, अल्लाह ताला उस मुकाम और मर्तबे तक उसको पहुंचा देता है। कितना बड़ा फायदा है सबर करने का आजमाइश में। अल्लाह ताला हमें मुकाम अता करता है। हदीस अबू दाऊद की सही रिवायत है जिससे हमें यह बात मालूम होती है कि आजमाइशों से इंसान घबराए नहीं, परेशान ना हो, बल्कि सब्र करे, अपने ईमान को बाकी रखे, अल्लाह पर जो उसका हुस्न ज़न है उसको बाकी और कायम रखे। दूसरी चीज, एक तो सब्र क्या करें, आजमाइश होती है ना, तो आजमाइशों में सब्र करेंगे। अगर मैं सब्र करूंगा मेरी बीमारी पर, मेरे बच्चों की आजमाइश पर, माल और दौलत की आजमाइश पर, तो मुझे वो मुकाम मिलेगा जो अल्लाह तबारक व तआला ने, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरीफ में बयान फरमाया, जो अल्लाह ने मेरे लिए रखा, जिसको मैं अपने अमल से नहीं हासिल कर रहा हूं। दूसरा फायदा, अल्लाह राजी होगा, अल्लाह की खुशनुदी हासिल होगी जब हम आजमाइशों को अल्लाह का, अल्लाह की कदा और कदर समझें और उसको तस्लीम करें, राजी हों अल्लाह के फैसले से जो अल्लाह ने मेरी और आपकी जिंदगी में किया है। तो अगर ये हाँ हमने काम कर लिया तो इसका फायदा ये होगा कि अल्लाह की रजा हमें मिलेगी। सुनिए हदीस, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं और ये सही तिर्मिज़ी की रिवायत, अल्लामा अल-अल्बानी रहमतुल्लाह ने इस हदीस की सर को सही करार दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन अज़मिल जज़ा मअज़मिल बला व इन अल्लाह तबारक व तआला इज़ा अहब्ब क़ौमन इब्तलाहुम फमन रज़िया फलहु अर-रिज़ा व मन सख़िता फ़अलैहि सख़त। अल-हदीस कमा क़ाला रसूलुल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यकीनन बड़ी आजमाइश का बड़ा बदला अल्लाह ताला के नजदीक है। आजमाइश जितनी अजीम होगी बदला भी उतना अजीम मिलेगा। और आगे फरमा दे नबी सल्लम, यकीनन अल्लाह ताला जब किसी कौम से मोहब्बत करता है तो उनको आजमाता है। अगर वो अल्लाह के इस फैसले से जो आजमाइश है राजी है तो अल्लाह उनसे राजी होगा, अगर वो नाराज है तो अल्लाह उनसे नाराज होगा। अल्लाह अकबर। हदीस जो है हदीस सही रिवायत है, ये सही तिर्मिज़ी की रिवायत है। क्या मालूम हुआ इससे? इससे दो बातें मालूम हुई बुनियादी तौर पर। आजमाइशों में अगर हम ये समझें
कि ये अल्लाह का फैसला है। आपको मालूम है हर चीज मुकद्दर है, मेरा और आपका ईमान है। बल्कि अगर हम आजमाइशों में देखें, इसका ताल्लुक सीधा ईमान बिल कदर से जाता है। ईमान के जो छह पिलर्स हैं, छह अरकान हैं, उनमें से एक है अल ईमान बिल कदर खैरिही व शर, तकदीर के खैर और शर पर ईमान लाना। जो मुकद्दर में वो होगा, कोरोना मुकद्दर होगा, बुखार मुकद्दर होगा, औलाद की मौत मुकद्दर होगा, माल का खत्म हो जाना मुकद्दर है, मुकद्दर फक्र फाका मुकद्दर, गिना मुकद्दर, बीमारी मुकद्दर, हर चीज मुकद्दर है, हरकत और सकनात मुकद्दर है, उठना बैठना मुकद्दर है। क्या हमारा ईमान नहीं है इस पर? यकीन ईमान है। उस ईमान का असर हमारी जिंदगी पर कहाँ है? जब हमारी जिंदगी में किसी किस्म की आजमाइश आ जाती है, हमारे ईमान को परखा जाता है, हम अल्लाह के इस फैसले से जो अल्लाह ने मेरे लिए आपके लिए किया है, फैसले अल्लाह करता है, कदा व कदर कहते हैं उसको, अल्लाह की तकदीर है, अल्लाह का फैसला है मेरे लिए, खालिद के लिए, अबू बकर के लिए, अब्दुल्ला के लिए, अब्दुर्रहमान के लिए, फातिमा के लिए, आयशा के लिए मुकद्दर है, ये फैसले हैं अल्लाह के। अब आप और मैं क्या अल्लाह के इस फैसले से राजी हैं या नाराज हैं? राजी तो रजा, नाराजगी तो नाराजगी। अल्लाह की रजा चाहिए तो राजी हो जाएगी, नाराजगी चाहिए तो नाराज हो जाएगी। ये इस हदीस में बयान किया। और दूसरी बात हदीस में ये अल्लाह की मोहब्बत की पहचान नहीं है। पैगंबरों को आजमाया गया, पैगंबर अल्लाह के महबूब बंदे थे। इन्नल्लाह इज़ा अहब्बा अब्दन इब्तलाहु, इन्नल्लाह इज़ा अहब्बा क़ौमन इब्तलाहु। तो हमारी जिंदगी में आजमाइश है तो हम परेशान ना हो, बल्कि हम ये देखें कि ये हमारे लिए एक सबक, एक इम्तिहान है। अब इसको अल्लाह की तकदीर और फैसला समझ कर मैं राजी हूँ, हम राजी हो और तस्लीम करें इसको, जो चीज हासिल हो गई है, जो आ गई है जिंदगी में, तो इसका फायदा हमें ये होगा कि अल्लाह राजी होगा। अगर हम नाराज हो गए, अभी देखिए आजमाइश, दो साल से जो कोविड-19 चल रहा है, सेहत की आजमाइश, माल की दौलत की आजमाइश तो होती है, ये कोविड-19 में ईमान का क्या लेवल रहा हम सबका, देखिए अभी भी चल रहा है, अभी भी हालात जो है सामने हैं आपके। ये जो बीमारी है, आप और मैं एज ए मोमिन, ऐसी मोमिन, क्या हमारा ईमान है, मुकद्दर है या नहीं? हर चीज मुकद्दर, ये भी मुकद्दर है। क्या हम अल्लाह से राजी हैं? क्या अल्लाह के इस फैसले से हम खुश हैं या नाखुश हैं? फैसला हो चुका, एक चीज आ गई दुनिया में, क्यों आई, कैसे आई, उसके असबाब पे बात नहीं करना है, आ गई ना एक चीज दुनिया में, क्या इससे हम राजी हैं या नाराज हैं? फैसले से अल्लाह के, अजीब अजीब ईमान, ईमान डगमगाने लगा लोगों का, क्योंकि आपको पता है ईमान ज्यादा भी होता है, ईमान कम भी होता है, ईमान बढ़ता भी, ईमान घटता भी है। लोगों का ईमान घटा, बहुत सारे लोगों का शकुशुबार इस्लाम में, नौज बिल्ला मिन दालिक अल्लाह के बारे में। मेरे भाई, क्या हम ये बात नहीं जानते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर रहम करने वाला है? क्या वो हदीस हमने नहीं सुनी जो बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया उस औरत के बारे में जो कैदियों में अपने बच्चे को तलाश कर रही थी, और जैसे उसका बच्चा मिला, लेकर अपने जिस्म से लगाकर उसको फिट करने लगी, उसको दूध पिलाने लगी, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, क्या ख्याल है तुम्हारा, क्या ये माँ अपने इस बच्चे को आग में फेंक सकती है? सहाबा ने अर्ज किया, हर किस नहीं, ये इतना परेशान घूम रही थी अपने बच्चे को पाकर, वो उसको दूध पिलाने अपने जिस्म से चिपटा लेती है, ये माँ अपने बच्चे को कैसे जहन्नम में डालेगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर यह बात बयान फरमाई, اللَّهُ أَرْحَمُ بِعِبَادِهِ مِنْ هَذِهِ بِوَلَدِهَا، اللہ تعالیٰ اس عورت سے زیادہ اپنے بندوں پر رحم کرتا ہے۔ کیا یہ حدیث ہمیں نہیں معلوم؟ تو جب ہمارا رب جس کو ہم کہتے ہیں ارحم الراحمین، سورہ فاتحہ میں نمازوں میں کہتے ہیں الرحمن الرحیم، کیا وہ ہم پر رحم نہیں کرتا؟ رحم کرے گا۔ تو پھر یہ کیا ہے کورونا؟ پھر یہ کیا ہے عزیز و اقارب کا ختم ہو جانا؟ یہ مال کی پریشانی کیا ہے؟ یہ اولاد کی آزمائش کیا ہے؟ میرے بھائی، یہ آزمایا جا رہا ہے آپ، اللہ عذاب دینے کے لیے نہیں، تکلیفوں کے لیے نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کی عبادت کو، دعاؤں کو، التجا کو، آپ کے گڑ گڑانے کو، آپ کے رونے کو دیکھنا چاہتا ہے، جس کا علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ نے اپنے الفاظ میں بیان کیا، جو میں نے شروع میں قول کا پیش کیا، کہ بندے کو یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب بندے کو آزماتا ہے، جو احکم الحاکمین ہے، جو آزما رہا ہے، ارحم الراحمین ہے، اور اس نے آزمائے زندگی میں اس لیے نہیں دی ہے کہ انسان کو ہلاک کر دیا جائے، بندے کو برباد کر دیا جائے، نہ، ہرگز نہیں، ہم ایسا نہیں سوچیں گے اللہ کے بارے میں۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پھر کیوں اللہ تعالیٰ بندے کو آزما رہا ہے؟ اس کے صبر کو، اس کی رضا کو، اور اس کے ایمان کو پرکھنے کے لیے، اس کی دعاؤں کو سننے کے لیے، اس کی آہ، کیونکہ جب آزمائش ہوتی ہے تو دعائیں ہوتی ہیں، آدمی روتا ہے، پریشان ہوتا ہے، اللہ کے حضور گر گراتا ہے، اللہ مجھ پر رحم فرما، اللہ مجھے اس مصیبت سے، اس پریشانی سے، ہے نا، دعائیں کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ یہ سننا چاہتا ہے بندے سے، اور
ये देखना चाहता है कि वो कितना अल्लाह ताला के सामने जो है आजीज बनेगा, इनके सारे इख्तियार करेगा और उसका दिल कितना जो है नरम होगा अल्लाह के सामने, कितनी मरतबा हाथ उठा उठा कर अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं करेगा। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला उसको आजमाता है। यह है आजमाइश, और आजमाइश के वक्त जो है अल्लाह तबारक व तआला के बारे में अल्लाह तआला के साथ आजमाइश में सब्र करते हुए उसके फैसले से राजी होना। और तीसरी बड़ी चीज जो हमें करनी है वो ये है, अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान करें, हम बदगुमानी से बचें, क्योंकि ये हदीस मुत्तफक अलैह हदीस कुदसी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से रिवायत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अना इंद ज़न्नी अब्दी बी, मैं मेरे बंदे के गुमान के हिसाब से होता हूँ। अल्लाह कहता है मेरा बंदा मेरे बारे में जैसे सोचता है मैं वैसे उसके साथ करता हूँ। इस हदीस पर गौर करने का मकाम है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आपको समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जो ज़िंदगी में तरह तरह से आजमाइश आ रही है, चाहे वो माल की आजमाइश, औलाद की आजमाइश, बीमारियों की आजमाइश या इसके अलावा जिस किस्म की आजमाइश हो रही है, अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे कि हम इन आजमाइश को अल्लाह का फैसला, अल्लाह की कदर और कदर समझते हुए अपने ईमान को मजबूत करें, इन आजमाइश पर सब्र करें, साबित तकवी का मुजाहरा करें, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में किसी किस्म की कमी ना हो। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو جیسے چاہے جس طریقے سے چاہے اپنے بندوں کو آزماتا ہے اور پرکھتا ہے. صلاۃ وسلام اس کے بعد پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اپنی زندگی میں اپنی حدیث میں اس حقیقت کو بیان کیا کہ ایمان کی آزمائش ہوتی ہے، ایمان والوں کو آزمایا جاتا ہے. حمد و صلات کے بعد یہ جو آیت سورہ بقرہ کی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا جب زندگی میں مصیبتیں پریشانیاں انسان کی آتی ہیں تو جو لوگ صبر کرتے ہیں اس کو آزمائش سمجھ کر صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجیے، صبر کرتے ہیں اور اس صبر کی وجہ سے ان کو جو چیز جنت کی شکل میں حاصل ہوتی ہے، اللہ کی رحمت پاتے ہیں، وہ سنا دیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنائیے. الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، جب ان کی زندگی میں کوئی پریشانی مصیبت آتی ہے، قَالُوا، کیا کہتے ہیں؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم اللہ کے بندے ہیں اور لوٹ کر اللہ کی طرف ہم جانے والے ہیں. اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ، اللہ کی رحمتیں برکتیں ان پر حاصل ہوتی ہیں. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کسی کے عزیز کو موت دیتا ہے، کسی کے بچے کو یا بیوی کو یا شوہر کو یا کسی کے بھائی کو یا بہن کو، والد یا والدہ کو، کسی کو موت دیتا ہے، تو وہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھتا ہے اس مصیبت پر اور الحمدللہ کہتا ہے کہ اللہ ہر حال میں اللہ کی تعریف. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے، قال اللہ لملائکتہ، فرشتوں سے اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، قبضتم ولد عبدی، میرے بندے کے بیٹے کو تم نے قبض کر لیا، مطلب اس کی روح قبض کر لی، اس کو موت دے دی، تو اس نے کیا کہا؟ فیقولون نعم، انہوں نے کہا جی ہاں اللہ، تیرے حکم سے ہم نے اس کی روح قبض کر لی. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے، ماذا قال عبدی، میرے بندے نے کیا کہا؟ فرشتے کہتے ہیں، حمدک واسترجع، اے اللہ جب یہ مصیبت اس کی زندگی میں آئی تو اس نے تیری تعریف کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، ابنوا لعبدی بیتا فی الجنہ وسموه بیت الحمد، رواہ الترمذی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے
कि मेरे इस बंदे के लिए एक महल बनाओ और उसका नाम जन्नत में बैतुल हम्द रखो। इस हदीस में इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह ने बात किया है। इस हदीस से बात मालूम हुई कि मुसीबतों पर सब्र करेंगे और अल्लाह का हर हाल में अल्लाह की तारीफ करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इसकी वजह से हमें आखिरत में एक महल बैतुल हम्द के नाम से देगा। लिहाजा मेरी अल्लाह से ये दुआ है आखिर में कि अल्लाह ताला हम सबको इन नुसूस को समझते हुए आजमाइशों में खड़े पूरे साबित कदम होने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला सब्र जमील की तौफीक दे और अल्लाह तबारक व तआला हमें उसकी इबादत में जिंदगी गुजारने वाला बना दे। इन अल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लुना अलैन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تفعلون.